मैं अपने YouTube चैनल के माध्यम से आपको खांसी के कुछ छोटे-छोटे नुस्खे बताने जा रहा हूँ, जो आपको खांसी होने पर बहुत ही अच्छा लाभ करेंगे। नुस्खा नंबर 1, कांकड़ा सिंगी कूट छानकर काली मिर्च की बराबर गोलियां बनावे और एक-एक गोली मुख में डालता रहे। इससे कफ की खांसी दूर होगी। और मैं आपको दूसरा नुस्खा बता रहा हूँ, जो छोटा सा ही है। काली मिर्च, सज्जी और चना के खीले, इन तीनों को बराबर भाग लेकर अदरक के रस में गोलियां बनाकर खावे, जिससे आपकी खांसी में बहुत ही लाभ मिलेगा। मैं अब आपको तीसरा नुस्खा बता रहा हूँ। हल्दी 3.5 मासे, सफ़ेद सज्जी 1 मासा, इन दोनों को कूट छानकर झाड़ी बेर के बराबर गोलियां बना लेवे। एक एक गोली सुबह शाम खाने से 7 दिन में खांसी बिल्कुल ठीक हो जाती है। अब मैं आपको अगला नुस्खा बता रहा हूँ। काली मिर्च, सुहागा, कांकड़ा सिंगी, लौंग, फिटकरी, भारंगी, हर्र का छिलका, पीपल, सेंधा नमक, ये सब बराबर भाग ले और इन सब की बराबर सौंठ मिलाकर कूट छानकर नींबू के रस में घोटकर झाड़ी बेर के बराबर गोलियां बना ले। सोने के वक्त एक गोली खाता रहे, जिससे आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। मैं एक छोटा सा नुस्खा और आपको बता रहा हूँ। केले के पत्तों की राख में थोड़ा नमक मिलाकर दिन भर में 5-7 बार थोड़ी थोड़ी मुख में डालता रहे, जिससे आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। तो मैं आपको आने वाले समय में और भी ऐसे बहुत सारी दवाइयाँ बताऊँगा। धन्यवाद। मैं अपने YouTube चैनल के माध्यम से आपको खांसी के कुछ छोटे-छोटे नुस्खे बताने जा रहा हूँ, जो आपको खांसी होने पर बहुत ही अच्छा लाभ करेंगे। नुस्खा नंबर 1, कांकड़ा सिंगी कूट छान